लेटर सी किसी भी वर्ड में कभी स साउंड करता है तो कभी क। ये कब होता है? लेट्स फाइंड आउट। EIY, जी हाँ, जब भी किसी वर्ड में सी के बाद EIY आए तो आप समझ जाएं कि इसकी साउंड रहेगी स। फॉर एग्जाम्पल, सिलेंडर, सर्कल, सर्कमफ्रेंस, नीस, पीस, सिटी, सेंटर, AOUKRT। जी हाँ, जब ये लेटर्स AOUKRT सी के बाद आए किसी वर्ड में तो आप तुरंत समझ जाएं कि यहां पे के की साउंड रहेगी क। फॉर एग्जाम्पल, कॉट, कैट, कब, कॉकरोच, क्यूट। और जब IA या फिर EA कभी भी सी के बाद किसी वर्ड में कंबाइन होके आते हैं तो सी साउंड देता है श की। फॉर एग्जाम्पल, सोशल, ओशन, म्यूजिशियन। आपको मेरी वीडियोस हेल्पफुल लग रही हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल।